दोस्तों, कफ सिरप बच्चों के लिए बहुत खतरनाक है, स्पेशली छोटे बच्चों के लिए जो 2 साल से कम के हैं। जैसा कि रिसेंटली अभी एमपी में 14 बच्चों की मौत कफ सिरप पीने की वजह से हो गई है। गवर्नमेंट की भी गाइडलाइन आ गई है कि 2 साल से छोटे बच्चों को कफ सिरप नहीं दिया जाए। दोस्तों, अगर बच्चों को कफ हो भी रही है, अगर वो थोड़ा बहुत है तो 1 से 2 दिन में खुद ही ठीक हो जाता है। इसके लिए दवा की जरूरत भी नहीं होती। अगर बच्चों को कफ ज्यादा हो रही है, परेशानी हो रही है, तो आप इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन दे सकते हैं या फिर घरेलू नुस्खे जैसे कि शहद वगैरह दे सकते हैं। आप आयुर्वेदा एंड यूनानी दवा ही यूज करिए छोटे बच्चों के लिए, चाहे वो कफ सिरप हो या फिर नजला जुकाम।